सो हे एवरीवन, कैसे हो आप सब। तो चलो आज करेंगे फिर से अनबॉक्सिंग। मैंने ना 2 डेनिम जैकेट्स मंगाए हैं ट्विनिंग करने के लिए। आप सब भी चाहो तो अपने ब्रदर्स के साथ, हस्बैंड के साथ या सिस्टर के साथ इसको ट्विनिंग करके देख सकते हो। इसका मटेरियल ऑसम है, मैं ना बता नहीं सकती। मैंने इतना उम्मीद भी नहीं करा था जितना ये अच्छा निकल के आया। तो ये है मेरे हस्बैंड का, और देन मैं अपना भी दिखाती हूँ, वो भी बहुत कमाल है। मैंने सेम कलर सेम ही, बस साइजेज़ अलग अलग मंगाए हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना और शेयर करना मत भूलना, और बताना कि आपको मेरी वीडियोज़ कैसी लगती है। बाय बाय।